दोस्तों, रेगिस्तान में इस बिल्ली भटक गई थी। तभी इसके पीछे बहुत सारे खूंखार विषाक्त सांप पीछे पड़ा जाता है। तभी बिल्ली की नजर ऊंट पे सवार हुई। हबीबी बंदर के ऊपर पड़ता है, हेल्प हेल्प चिल्लाने लगता है। बिल्ली पेड़ से गिरने वाला था, तभी हबीबी ने पकड़ लिया। फिर दोनों ऊंट पर सवार होकर भागने लगा। हबीबी घर पर बिल्ली को ले आकर पानी पिलाता है, फिर आंख के पास सो जाता है। लेकिन तब भी हबीबी सांप के सपना देखता है। सुबह होते ही हबीबी बिल्ली के साथ बाजार आता है, लेकिन तभी बाजार में चारों तरफ भगदड़ का महल बन जाता है। सांपों का राजा रेगिस्तान का एनाकोंडा ने अटैक कर दिया। हबीबी सांप के मुंह के लपेट में आ जाता है। बिल्ली की सितारा भाग के जादुई पानी के बोतल के पास आ जाता है। पानी पीते ही बिल्ली 100 गुना बड़ा हो जाता है। फिर एनाकोंडा के साथ लड़ाई करता है। बिल्ली की बहादुरी और ताकत ने एनाकोंडा को मार देते हैं, लेकिन फिर भी लाइक सब्सक्राइब नहीं किया। अंत में बिल्ली ने हबीबी को बचा ही लिया।